الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل ما بعثني الله به من الهدى والعلم كمثل الغيث الكثير أصاب أرضا طائف أصاب أرضا فكانت منها طائفة نقية قبلت الماء وأنبتت الكلاء والعشب الكثير وكانت منها أجارب أمسكت الماء فنفع الله بها الناس فشربوا وسقوا وزرعوا وكانت منها طائفة إنما هي قيعان لا تمسك ماء ولا تنبت كلاء كذلك مثل من فقه في دين الله ونفعه بما بعثني الله به ومثل من لم يرفع بذلك رأسا ولم يقبل هدى الله الذي أرسلت به أو كما قال عليه الصلاة والسلام. في حديث أبو موسى أشعري رضي الله تعالى عنه رواية أبو موسى أشعري رضي الله تعالى عنه كان عبد الله بن قيس ابو موسا کنیت ہے، عربوں کے یہاں کنیت رکھنے کا رواج تھا، نام ایک ہوتا تھا، ایک کنیت، کنیت بیٹے کے نام سے ہوتی، جیسے کہتے ہیں نا فلاں کے ابو، عبداللہ کے ابو، تو وہ ادب کے لیے کہتے ہیں، وہی کنیت کہلاتی ہے، تو ابو موسا، موسا کے ابو، یہ مطلب ابو ایوب، ابو جس کے شروع میں لگتا ہے وہ کنیت کہلاتی ہے، ابو ہریرہ، پھر ان کا نام کچھ اور ہوتا ہے، کبھی وہی نام ہو جاتا ہے کنیت ہی، تو ان کا نام ہے عبداللہ ابن قیس، اشعر قبیلہ ہے اس لیے اشعری کہلاتے، یمن کے رہنے والے تھے اور مکے کے اندر ہی آئے اور اسلام قبول کر لیا، مکی زندگی ہی میں، پھر اپنے قبیلے میں چلے گئے یمن، پھر وہاں سے اپنے خاندان کے ساتھ، اپنے بھائیوں اور اپنی والدہ کے ساتھ ایک کشتی میں بیٹھ کے آئے مدینہ کے لیے، ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہجرت کرنے کے لیے یمن سے مدینہ آئے، تو کشتی پہلے ہواؤں کی رحمت پر ہوتی تھی، ہواؤں کے رحم و کرم پر، تو ہوا ایسی چلی کہ حبشے لے گئی کشتی ان کو، حبشے میں پہنچ گئے، وہاں حضرت جعفر تیار جو مکے سے ہجرت کر کے حبشے گئے تھے جو مسلمان، وہ لوگ وہیں تھے ابھی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی حضرت جعفر تیار اور بھی مسلمان تھے، وہاں ان کو یہ مل گئے، یہ انہیں کے ساتھ رہے پھر حبشے میں، پھر وہاں سے یہ نجاشی کے وہاں سے یہ سب لوگ، حضرت جعفر طیار اور یہ سب لوگ پھر کشتی میں بیٹھ کے آئے سن 7 ہجری میں، جب جنگ خیبر کی تیاری چل رہی تھی تب یہ آئے مدینہ منورہ، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو خیبر کا مال غنیمت میں ان کو حصہ بھی دیا ان لوگوں کو. ایک صحابیہ ہے اسما بنت عمیس، وہ بھی انہی میں تھی جو حبشے سے فتح خیبر کے وقت میں آئے تھے، تو ایک مرتبہ حضرت عمر نے طعنہ دے دیا ان کو کہ کون ہے یہ، اچھا یہ وہی بحریہ جو دریا کا سفر کر کے آئی تھی، حبشیہ، یہ حبشی ہے، تو طعنہ دیا تو ان کو غصہ آیا،
लगी कि तुम हमसे अफजल नहीं हो, तुम समझ रहे हो कि हम बाद में आए हैं तो हम अफजल हैं, तुम तो यहाँ आराम से रहते थे, हम परदेश में थे, इस्लाम के ही खातिर तो किया था हमने, वहाँ गए थे तो हम परदेश में थे, तुम्हें यहाँ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माल भी देते थे, सिखाते थे और रहम करते थे, हम वह परदेश में थे तो तुम हमको ताना दे रहे हो, हमसे अफजल नहीं हो तुम हजरत उमर से। फिर गुस्सा आया कि मैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाऊंगी और मैं ये शिकायत करूंगी, तो वो गई वो और कहा कि उमर हमें ताना दे रहे हैं, बाहरिया कह रहे हैं, हबशिया कह रहे हैं, हबशी औरत, और मतलब कह रहे हैं कि बाद में आए आए हो तुम लोग, हम तो पहले से हैं। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो उनकी बात सुनी, आपने कहा कि नहीं, तुम्हें दो हिजरतों का सवाब मिला है तुम लोगों को, एक तो हबशे की हिजरत और एक मदीना। तो हुजूर ऐसे दिलदारी फरमाते, तो इन लोगों को असहाबुल हिजरत है इन कहते हैं, दो हिजरत वाले। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको यमन का गवर्नर बनाकर भेजा था, हजरत मुआज़ इब्ने जबल को और हजरत अबू मूसा को अलग अलग इलाकों का गवर्नर बनाकर भेजा था। हजरत उमर फारूक ने बसरा का गवर्नर बनाया, हजरत उस्मान ने भी किसी इलाके का बनाया, बहुत बाद तक जिंदा रहे, सन 40 के बाद तक 44 हिजरी में कहते हैं क्या इंतकाल हुआ के, यानी 30-35 साल बाद, मिसाल के 30-35 साल बाद। तो अबू मूसा अशअरी रजी अल्लाह ताला अन्हु सहाबी हैं, इस हदीस के रावी हैं, वो कहते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह हदीस हमें बयान की। इसका तर्जुमा क्या है? मसलु मा बअसनी अल्लाहु बिही मिन अलहुदा वल इल्म, कि अल्लाह ताला ने जो इल्म और जो हिदायत मुझे अता फरमाया है कुरान की शक्ल में, और जो मैं दीन लाया हूँ वो इल्म और हिदायत, उसकी मिसाल ऐसी है जैसा कि मूसलाधार बारिश जो कहत साली के वक्त में नाजिल हुई, कमा साली गई थी, कहत साली और सूखा पूरा इलाका था, फिर मूसलाधार बारिश आ गई, ऐसी मिसाल है। इसलिए कि जमाना जाहिलियत में समझो कहत था, इल्म का, दीन का, बुत परस्ती आम थी, तो अल्लाह ताला ने बारिश नाजिल कर दी, इस दीन की मिसाल, कुरान की मिसाल और इल्म की मिसाल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी के मूसलाधार बारिश जो कहत के वक्त में नाजिल हुई, ऐसी मिसाल। फिर आपने आगे समझाया कि मूसलाधार बारिश हुई एक इलाके में, उस इलाके में, लंबे इलाके में होती है बारिश, तो उस इलाके में तीन तरह की जमीनें थी, एक जमीन तो थी पाकीज़ा ज़रख़ेज़, फकानत मिन्हा ताइफ़तुन तय्यिबतुन, उसने पानी को कबूल किया और उसने फिर उगाई, खेती उगाई, सब्जा उगाया, कहीं दरख्त उग गए, कहीं पौधे उग गए, फिर उसमें फल आए, पौधों में गेहूं आए, और जिसकी भी खेती थी वो लहलाने लगी, या जो पौधा था वो फलावर हो गया। तो एक जमीन तो ये थी जरखेज और पाकीजा, अम्बतिल कला और उशफल कसीर, जिसने पानी कबूल करके चारा और सब्जा उगाया। वकालत मिन्हा अजादिबू, उस इलाके में कुछ जमीन का एरिया ऐसा था, वकालत मिन्हा अजादिबू, जो पानी को अंदर जज्ब नहीं करता है लेकिन पानी रोक लेता है, तालाब जैसा टाइप का बन जाता है, पानी जमा हो जाता है, तो उसने पानी रोक लिया और पानी बहुत दिनों तक रहा, तो फशरीबू, लोग पिए पानी, तालाब से पानी पिया, वसकौ, अपने खेतों को सैराब किया और अपने मवेशियों को सैराब किया उससे, एक जमीन ये भी थी। तीसरी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई, वकानत मिन्हा ताइफतुन इन्नमा हिया क़ियाम, तीसरी जमीन ऐसी थी कि बिल्कुल चटियल सपाट, ला तुम सिकुमान वाला तुम भी तो कला, ना वो पानी रोकती है और ना पानी जज्ब करके सब्जा उगाती है, उसमें पानी आता है और बह के निकल जाता है,
अभी बारिश नाजिल हुई और अभी एक घंटे बाद देखेंगे सूख गया पानी, कुछ पानी का नामो निशान ही नहीं बचा। तो ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तीन तरह की जमीन होती। फिर आपने फरमाया ये मिसाल है उन लोगों की कि अल्लाह ने जो मुझे इल्म और हिदायत दी वो बारिश है, और जो लोग हैं वो जमीन की मिसाल है कि बाज लोगों के दिल क्या होते हैं कि समझने के काबिल होते हैं, समझते हैं, वो अख्ज करते हैं, कैच करते हैं हुजूर की बात, जैसे हम सुन रहे हैं ना, इसकी मिसाल दी है, कुरान पढ़ रहे हैं, ये हदीस सुन रहे हैं हम लोग, या जो बयान सुनते हैं वो हुजूर ही का तो लाया हुआ दीन है, तो उसकी मिसाल आपने दी कि बाज दिल क्या करते हैं, समझ लेते हैं उसको, और समझने के बाद फिर उससे नफा उठाते हैं, उससे फायदा उठाते हैं। फिर फायदा उठाने में दो तरह के लोग हो सकते हैं, एक तो वो जमीन जो कबूल करके सब्जा उगा रही थी तो बहुत सारे लोगों ने एक बात सुनी और उससे नया नतीजा निकाला और नए नए मसाइल निकाले, जैसे फुकहा ने नए नए मसाइल निकाले, वो कुरान और सुन्नत से ही निकाले, ऐसे ही सुनने वाले लोग एक बात सुनी उससे नई बात निकाल के फायदा उठा लिया, लोगों को फायदा पहुंचा दिया, जैसे उसने समझा हुआ। और कुछ लोग क्या करते हैं, वही बात समझ के कैच करके रोक लेते हैं और दूसरों को बता देते हैं, तो ऐसे ही है जैसे पानी रोक लिया फिर लोग फायदा उठा रहे हैं। मुहद्दिसीन ने क्या किया, जैसी हदीसें सुनी वैसी हदीसें उम्मत को पहुंचा दी। कुछ फुकहा हुए, उन्होंने सुन के उससे मसाइल निकाले। तो ये दो तरह की जमीन, ये दोनों अच्छी जमीन है, जो अंदर जज्ब करके उगाती है फायदा उठाया, एक रोक लिया खुद भी फायदा उठाया, रोक लिया पानी तो कम से कम है मौजूद, दूसरे भी फायदा उठा रहे हैं, तो वैसा का वैसा ही पहुंचा दिया, एक ने उसकी नई शक्ल पैदा कर ली। और तीसरे वो लोग हैं जो सुनते ही नहीं है, या सुनते हैं तो अनसुनी कर देते हैं, अभी बारिश हुई अभी सुनी बात, उससे कुछ ना समझा ना कुछ याद रखा कि दूसरों को बता दे, तो ना खुद फायदा उठाया ना दूसरों को फायदा पहुंचाया। तो जिसने सर ही नहीं उठाया मेरी हदीस की तरफ, मेरे कुरान, मेरे लाए हुए कुरान दीन की बात की तरफ, उसकी मिसाल ये है। तो इसलिए सब लोग सुनते हैं एक ही चीज, एक ही हदीस सब लोग पढ़ते हैं, आलिम लोग हैं या अवाम में भी सब लोग सुनते हैं, लेकिन एक को याद रहता है, एक फायदा उठाता है अपनी जिंदगी में बरतता है, दूसरों को बताता है, और एक जो है उससे कोई फायदा नहीं उठाता है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे हमें मुतवज्जे फरमाया है कि जो बात हम दीन की मालूम करें तो वो हमारे लिए बारिश है, हमारे दिल समझो सूखी जमीन है, और ये जो है बारिश है, इसको अगर कबूल करेंगे हम तो इससे हमारा दिल लहलाने लगेगा और हमारी जिंदगी के अंदर सब्जा उग जाएगा और फल आएंगे, और नहीं तो फिर महरूम रह जाएंगे। तो हमें समझने की कोशिश करना चाहिए, याद रखने की कोशिश, समझना ये है कि नई चीज़ निकाली उससे नया नतीजा निकाला, याद रखना मतलब वही पानी को जल्द वैसा का वैसा ही रोक लिया, तो दोनों बातें अच्छी हैं। और अल्लाह तबारक व ताला हमें दीन को समझने और उस पर अमल करने, उससे नफ़ा उठाने की तौफीक अता फरमाए। واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على النبي وعلى اله واصحابه اجمعين।